बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम माशाल्लाह से अफ्तार में बना रहे हैं बड़े ही ज़बरदस्त रोस्ट, चिकन रोस्ट। तो आए अब इसको ना लगाते हैं मसाला। तो ये मैंने 1 कप लिया है जो दही, माशाल्लाह से ये बड़ा ही ज़बरदस्त तैयार होता है माशाल्लाह। और इसमें 2 टेबलस्पून मैंने डालना है इसमें इमली का पल्प और 1 टेबलस्पून सोया सॉस। ठीक हो गया। और ये सिंपल से मसाले हैं माशाल्लाह से। नमक है, लाल मिर्च पाउडर है, कुटी लाल मिर्च है, हल्दी है और गरम मसाला है। ठीक हो गया। तो अब हम इसको करेंगे मिक्स। तो चिकन को मैंने पीस को मैंने ना कट लगा लिए हुए थे। ऐसे कट लगाने आपने दोनों साइड। तो इसको 2 से 3 घंटे के लिए इसको आपने रेस्ट पे छोड़ना है और उसके बाद हम इसको स्टीम करेंगे। वो मैं आपको साथ साथ दिखाती रहूँगी। मेरा ग्लव्स लेकर के ठीक है, हाथ के साथ लगा लेते हैं, इससे सही लग नहीं रहा था। ठीक है, ऐसे इसको मसल के ना ठीक हो गया जी। ऐसे लगाएंगे जी। माशाल्लाह मैंने चिकन को स्टीम होने के लिए रख दिया है और ये देखें इसमें दही और चिकन का अपना कितना पानी निकल गया है। ठीक है, तो इसी में ये चिकन गलेगा। तो ऑयल वगैरह नहीं डालना, जो चिकन के साथ फैट होता है ना उसी से ऑयल निकलेगा। तो ये जब डन हो जाता है तो फिर आपको दिखाती हूँ इसका कलर भी और ये कितना ज़बरदस्त तैयार होगा इंशाल्लाह जी। माशाल्लाह हमारा चिकन हो गया है तैयार। अब मैंने कोयले की धुनी दी है, कोयला गर्म करके। तो अब हम इसको करेंगे डिश आउट। ये देखें साइडों में ऑयल निकला है, चिकन का अपना ही ऑयल निकला है माशाल्लाह। और इतना ज़बरदस्त ये टेंडर हुआ है ना इसका, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ठीक है, तो अब हम इसको करेंगे डिश आउट। माशाल्लाह हमारा चिकन हो गया है डन। ये देखें कितना ज़बरदस्त इसका कलर आया है और ये टेंडर भी बहुत ज़बरदस्त हुआ है माशाल्लाह से। कोई फ्राई नहीं किया, कुछ भी नहीं, बस उसी दही के पानी में ये इसकी गलावट हुई है और बड़ा ज़बरदस्त तैयार हो गया माशाल्लाह से। तो बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है, आप भी अफ्तार में ज़रूर बनाएं इस रेसिपी से। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका बहुत शुक्रिया। नई वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।